औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका होस्ट एंड दोस्त डॉक्टर मोहम्मद तैयब आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज हम बात करेंगे खराटे लेना। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि डॉक्टर हेल्थ ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें। बड़ लो थैंक्स। खराटे लेना नींद के मसाइल में शुमार होता है, लेकिन अगर इसकी वजूहात को मद्देनज़र रखा जाए तो यह नाक और गले से मुतल्लक मर्ज़ है। इसके लिए यहाँ पर मुतल्लक मुख्तसर बयान किया जाएगा कि खराटे लेना एक आम बात है और अमूमी कई अफराद इस नज़रिए के फ़ाइल हैं और खराटे आना गहरी नींद की निशानदही है। खराटे ऐसी आवाज़ को कहते हैं जो कि सोए हुए कोई शख्स मुंह से खारिज करता है। ये भी एक दिलचस्प हकीकत है कि अगर खराटे लेने वाले अफराद फरबी की तरह माइल होते हैं, लेकिन ये ज़रूरी मोटे अफराद ही खराटे लेते हैं, बल्कि कई दुबले पतले अफराद भी खराटे का शिकार हो जाते हैं। लेने वाले अक्सर अफराद इस हकीकत से नाआशना होते हैं। वो नींद के दौरान खराटे लेते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी देखे गए हैं जो कि अपनी ही खराटों की आवाज़ से जाग जाते हैं। कई अफराद में खराटों और आवाज़ ऊंची होकर 90 डेसिबल तक पहुंच जाती है, यानी गुजरती हुई रेल गाड़ी की तरह। एक अंदाज के मुताबिक 50 साल की उम्र से ज़ायद के मर्दों की निसफ तादाद इस शिकायत में मुब्तला हो जाती है, जबकि औरतों में ये शरह 25% के लगभग है। अमूमी लोग नींद के दौरान खराटे लेते हैं, जिसकी वजह से इसके साथ डिस्टर्ब रहते हैं। इसलिए खराटों का तल्लक सिर्फ इस शख्स से ही नहीं होता जो खराटे लेता है, बल्कि आसपास के लोग, खुसूसन साथ होने वाले से भी इसका गहरा तल्लक होता है। कितने ही ऐसे मियाँ बीवी हैं जिन पर ये खराटे झगड़े का सबब बनते हैं, और कितने ही लोग जिनकी नींद दूसरे अफराद के खराटों की वजह से इनसे दूर भाग जाती है। कभी कभार खराटे लेने वाले अफराद तो शायद किसी वक्ती खराबी का शिकार हों, लेकिन कुछ अफराद बहुत बाकायदगी से खराटे लेते हैं। एक महतात अंदाजे के मुताबिक हर 10 अफराद में से 4 अफराद खराटे लेते हैं, और इनमें से कम 2 पैदाइशी तौर पर खराटे लेते हैं। बाज़ होते हैं। सलोनिया यूनिवर्सिटी के मुहक्किकीन ने दरियाफ्त किया है कि बाज़ अफराद शदीद खराटे क्यों लेते हैं। इस वजह को जानने के लिए खराटे बाज़ अफराद और आम अफराद के गले के स्कैन का काबिली जायज़ा लिया गया, तो जो नताइज निकले इसके मुताबिक मुहक्किकीन इस नतीजे पर पहुँचे कि मसले की जड़ गले की हीत यानी शेप में पोशीदा है। खराटे लेने वाले अफराद के हलक छोटे होते हैं। हलक के सुराख जितने छोटे हों, खराटे इतने ही ज़्यादा बुलंद होते हैं। आम ख्याल के बरअक्स नाक की बंदश यानी नेज़ल ब्लॉकेज खराटे पैदा करने की वजह नहीं। हाँ, ये बात अलग है। 50 ऐसे अफराद का बगौर मुताला जायज़ा लिया कि जो खराटे बाज थे। इसमें निसफ तादाद बुलंद बाला खराटे लेने वाले की थी। इन्होंने दरियाफ्त किया कि खराटे जितना छोटा होगा, खराटे इतने ही बुलंद आवाज़ में और तवील आएंगे। इस मसले की बुनियादी वजह नरम तालू यानी सॉफ्ट प्लेट है। ये नरम बाफ्त मुंह के पिछले हिस्से की छत पर मिलती है। खराटे लेने वालों को नरम तालू जिसामत में आम अफराद ज़्यादा बड़ा होता है, इसलिए वो सांस लेते हुए ऑक्सीजन या हवा की आमदरफ्त में रुकावट पैदा कर देता है, और इस रुकावट का बायस खराटों का शोर है। जागने की हालत में इंसान असाब को मौजू हालत के बायस ऑक्सीजन लेने और बाहर निकालने में कोई मुश्किल पेश नहीं आती, ताहम सोते हुए ये मौजू हालत कायम नहीं रहती। मोटापा और बुढ़ापा इस मसले को मज़ीद बढ़ाने का भी सबब है। नींद सोने का अंदाज भी खराटों की आवाज़ पर असर अंदाज हो सकता है। बहुत शुक्रिया। हमारा यूट्यूब चैनल देखने के लिए डॉक्टर हेल्थ ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें। मिडल ऑफ थैंक्स।